हाय एवरीवन, वेलकम टू कुक इजी विद साक्षी। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक टी टाइम स्नैक रेसिपी जिसका नाम है पोटैटो ब्रेड रोल। जिसके लिए हम लेंगे 1 कप बॉइल्ड मटर, 4 ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं मैंने जिनकी एजेस मैंने कट कर दी हैं, बॉइल्ड एंड पील्ड पोटैटो, 1 ग्रीन चिली, 2 टेबलस्पून सूजी, 1 फाइनली चॉप्ड अनियन, 1 टेबलस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून सॉल्ट, 1 टेबलस्पून चाट मसाला, 1 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टेबलस्पून अमचूर पाउडर और 1 टेबलस्पून ग्रीन चटनी। सबसे पहले एक बोल लेंगे, उसमें डालेंगे बॉइल्ड आलू और अब उसको पोटैटो मैशर की हेल्प से उसको अच्छे से मैश कर देंगे। पोटैटो मैश करने के बाद उसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिलीज, साथ ही साथ प्याज के बाद डालेंगे इसमें बॉइल्ड मटर, साथ ही साथ गरम मसाला, चाट मसाला, ड्राई मैंगो पाउडर, अमचूर पाउडर, रेड चिली पाउडर, नमक और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चटनी। और अब सारी चीजों को अच्छे से हाथ से मिक्स कर देंगे। सारी चीजों को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब ब्रेड का पीस लेंगे और उसे हल्का हल्का बेलेंगे, थोड़ा सा लंबा करेंगे। बेल के लंबा कर दिया है ब्रेड को मैंने। और अब इस ब्रेड को पीस को लेंगे और उसको वाटर में डिप करेंगे और उसका पानी इस तरीके से दोनों हाथों के बीच में ब्रेड को रख के पानी निकाल देंगे। और अब जो मिक्सचर हमने रेडी किया है आलू का, उसको थोड़ा सा लेंगे, इस तरीके की शेप देंगे, ब्रेड के बीच में रखेंगे इस तरीके से और फिर ब्रेड को क्लोज कर देंगे। इस तरीके से बाकी ब्रेड को भी हम रेडी कर लेंगे। 4 रोल बना के मैंने रेडी कर लिए हैं और अब एक पीस उठाएंगे रोल का इस तरीके से और उसको सूजी में हम लपेट देंगे ऐसे। दोनों साइड से मैंने कोटिंग कर दी है सूजी की। इसी तरीके से जो बचे हुए जो रोल है उनको भी सूजी में कोट करेंगे और अब इनको डीप फ्राई कर लेते हैं। तेल गरम हो गया है, अब उसमें डालेंगे ब्रेड रोल इस तरीके से और अब इसको अच्छे 2 मिनट के बाद इनको चेक कर लेते हैं कि नीचे से हुआ है या नहीं हुआ है। देखिए कितना ब्यूटीफुल कलर आ रहा है इसमें, नीचे से हो गया है। अब चारों ब्रेड रोल को हम पलट देंगे। दोनों साइड से अच्छे से ये फ्राई हो गया है और अब इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो फाइनली ब्रेड पोटैटो रोल इज रेडी टू सर्व। अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ मेरी और रेसिपीज देखने के लिए मेरे चैनल कुक इजी विद साक्षी को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें और फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूलें। अपने कमेंट्स, फीडबैक, सजेशन और स्पेशल रिक्वेस्ट भी हमारे साथ शेयर कीजिए।